दोस्तों, अगर आप भी हमेशा कफ से परेशान रहते हैं तो आपने बहुत आसान ये मुद्रा करनी है, जो कफ नाशक मुद्रा जिसको बोलते हैं। रिंग फिंगर और लिटिल फिंगर दोनों को इस तरह से थंब के नीचे ले लेना है, दोनों हाथों की, और दोनों बाकी जो फिंगर्स हैं उनको सीधा रखते हुए इस तरह से आप आसन में बैठ सकते हैं। 10 से 15 मिनट डेली करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे। कुछ ही दिनों में आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरह से सही हो जाएगी। दोबारा आपको जल्दी ये प्रॉब्लम तंग भी नहीं करेगी। आप करके ज़रूर देखें, बहुत लाभकारी है।